हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग बात करेंगे नवजात शिशुओं की सुनाई की जांच की महत्व के बारे में। तो दोस्तों, हर बच्चे की सुनाई की जांच, सुनने की जांच होना अनिवार्य होना चाहिए। दोस्तों, सुनने की समस्या एक हिडन प्रॉब्लम है। हिडन प्रॉब्लम का मतलब यह दिखता नहीं है। दिखने में सुनने की समस्याओं से पीड़ित बच्चे बिल्कुल नॉर्मल बच्चों की तरह दिखते हैं। तो दोस्तों, यह बहुत ज़रूरी है कि हम अपने बच्चे की सुनाई की जांच, चाहे वो एक नवजात शिशु हो, उसकी सुनाई की जांच ज़रूर करवानी चाहिए। अगर बच्चा 1 दिन का भी है तो भी हम उसकी सुनाई की जांच कर सकते हैं और पेरेंट्स यह कंफर्म हो सकते हैं कि बच्चे को सुनने की प्रॉब्लम नहीं है। दोस्तों, कई बार अगर पेरेंट्स को ऐसा लगता है कि बच्चे आवाज़ पे रिएक्ट नहीं कर रहे हैं, जैसे कि अगर दरवाज़ा बंद हो रहा है तो बच्चा जग नहीं रहा है, या कोई तेज़ आवाज़ हो रही है घर में, मैं नवजात शिशुओं की बात कर रहा हूँ। वैसे केसेस में अगर कोई तेज़ आवाज़ हो रही है, दरवाज़ा बंद हो रहा है, या आप क्लैप कर रहे हैं, या कटोरी गिरने से, चम्मच के गिरने से बच्चे में कोई बच्चा कोई रिस्पॉन्स नहीं दे रहा है, बच्चे में कोई प्रतिक्रिया नहीं हो रही है, कोई बच्चा अगर सोया हुआ है तो वो जग नहीं रहा है, तो ऐसे कंडीशंस में आपको यह समझ लेना चाहिए कि हो सकता है आपके बच्चे को सुनने की समस्या हो। और अगर ऐसा नहीं भी है तो भी आप बच्चे की सुनाई की जांच अवश्य कराएं। वैसे बच्चों में सुनाई की जांच और भी ज़्यादा महत्व हो जाती है, जिनमें वैसे बच्चे जिनकी बर्थ वेट काफ़ी कम हो जन्म के दौरान, जन्म के उपरांत, और जन्म के बाद अगर बच्चे को पीलिया हो गई हो, या बच्चा जन्म के बाद रोया नहीं हो, या बच्चा जन्म के 5-6 दिन तक उसे आईसीयू में रहना पड़ा हो, तो ऐसे सभी कंडीशंस में सुनने की जांच और भी ज़्यादा अनिवार्य हो जाती है। तो दोस्तों, आप अपने आसपास में ऑडियोलॉजिस्ट से मिलें। ऑडियोलॉजिस्ट वैसे प्रोफेशनल्स होते हैं जो सुनने की समस्याओं की डायग्नोसिस एवं इलाज करते हैं। तो अपने आसपास में ऑडियोलॉजिस्ट को खोज के आप उनसे अपने बच्चे की सुनाई की जांच जरूर कराएं। ऑडियोलॉजिस्ट 1-2 टेस्ट करते हैं, जैसे कि बिहेवियरल ऑब्जर्वेशन ऑडियोमेट्री, जिसे हम BOA बोलते हैं, या उसके साथ ऑडियोलॉजिस्ट एक दूसरा टेस्ट होता है ऑटो अकॉस्टिक एमिशन, वो टेस्ट करते हैं। तो ये 1-2 बहुत ही सिंपल टेस्ट से आपके ऑडियोलॉजिस्ट आपको बता सकते हैं कि आपके बच्चे को सुनने की प्रॉब्लम है या नहीं है। और अगर इन टेस्ट में बच्चा फेल हो जाता है तो एक बड़ा टेस्ट किया जाता है जिसे बेरा जांच कहा जाता है, ब्रेन स्टेम इवोक्ड रिस्पॉन्स ऑडियोमेट्री, या इसे ABR भी कहा जाता है, ऑडिटरी ब्रेन स्टेम रिस्पॉन्स। दोस्तों, मेरा आप सभी लोगों से यही रिक्वेस्ट है कि अगर आपको थोड़ा सा भी शक हो कि आपके बच्चे को सुनने की समस्या है, बच्चा तेज़ आवाज़ पे हरकत नहीं कर रहा है, बच्चा तेज़ आवाज़ पे कोई रिएक्ट नहीं कर रहा है, तो देर ना करें, जल्द से जल्द ऑडियोलॉजिस्ट से मिलें। धन्यवाद।